अभी बहुत सब ये कौन सी मिठाई है? लगता है खोल के देखना पड़ेगा गाइस। अरे ये तो टैबलेट टाइप के दिखाई देता है। बहुत सब इतना लंबा लंबा लगता है किसी ने खाया है। मैं भी खा कर चेक करता हूँ कैसा लग रहा है। क्यों गाइस? ये डाला मुंह में। अबे साला ये क्या था यार? मेरे पूरे बाल चले मिठाई के रूप में बम कहाँ से आ गया? अरे भाई ये देखो ना। अबे तुझे क्या हो गया? ये हुलिया कैसे बना रखा है? अरे भाई मैं क्या बताऊं, इस मिठाई को मैंने बम समझ के खा लिया है। बम समझ के खा लिया? अबे साला ये मिठाई है, बम थोड़ी ना है। तेरा दिमाग तो ठीक है। अरे भाई मैं सच कह रहा हूँ, सच कह रहा है। अच्छा रुक तेरे सामने खा के दिखाता हूँ तुझे। मुझे कुछ भी नहीं होगा, तू देखते रहना। अबे साला ये क्यों मेरे बाल? साला मुझे भी, मैं भी तो वही कह रहा था ये बम है। देखो मेरे भी बाल तो वैसे ही हो गए तुम्हारे जैसे बिल्कुल। और ऐसी मिठाई तुम ही भेज दो, मैं मोबाइल लेके जा रहा हूँ ठीक है। यार इतने अच्छे अच्छे बाल थे मेरे, क्या कहूँ इसका।